हलो फ्रेंज कैसे हो मिद करते हैं अच्छ हो गया आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर का सब्ची यह हमने तीन मीडियम साइज का प्याज रखिए यह पनीर है मारा और तेज़वत्ता जीरा है लेसन उदर रखिए हूं और यह लाल मिर्च है अब यह मेरी यहमाद दिक हमने रख ढ़िए हूं तक दूसील थैश तक कट कर दी हूं सीदर मेरी अऔर लेसन रहे हैं जैना मज भून करना से ना मसला ऊकषणिए तो यह देखिए हमने भूज रखी है, भूजा रहा है, यह हलका हलका मतलब ब्राउन हो जाएगा ना तो इसको निकाल लेंगे, निकाल के जब ठंडा हो जाएगा ना तो इसको ग्रेंड करेंगे, गरम नहीं करना है, ग्रेंड हलका ठंडा हो जाना है, जब ठंडा हो जाएग तो इसको ग्रैंड करके मसाला एड़ करेंगे तो यह हमारे देखिए कडाही फिद से गरम हुई है इसमें तेल डाल दी हूँ और जो हमने रखा था जीरा तेजपता वो डाल देंगे और थोड़ी सी अदरक थी वो भी डाल दी हूँ अब यह देखिए मेरा ब्राउन होने लगा है तो जो मसाला हमने भूज के रखा था उसको ग्रैंड कर ली थे आब इसमें एड़ करेंगे अब इसको थोड़ी सी भूजना है उसके इसमें फिर अपना स्वादम सार मसाला डालना है भूज लिजे इसको पांच मिनट उसके बाद इसमें मसाला डालेंगे और उसके बाद इसमें गरम मसाला डालेंगे देखे, हमने दो चमच गरम अच्छाला लड़े हैं, यह गरम मसाला हम घर पे ही पीछते हैं, खड़ा मसाला खरीद के और घर पे ही पीछते हैं, मेरा यह सब घर का ही है, तो फिर इसको मिक्स करेंगे, और जब तेल छोड़ने लगेगा तो समझे भूज जा गया है, अब इस और इसमें नमग डालेंगे स्वाधनसार, स्वाधनसार ही डालना है, क्योंकि मैंने प्याज भूजी थी, उसमें भी हलका नमग डालना है, इसलिए देखके डालना है, स्वाधनसार ही नमग डालना है, अब इसको हमने भूज दिया, देखे, भूजा रहा है, इसको दही डाल के इसको दस मिनट तक इसको भी पकाना है, जब इच्छे तरह से पक जाए, तो फिर पनीर उबाल के रखे थे, पनीर कट करके उबाल दी थी, यह उबाल के मैं इसमें डाजे, आप चाहें तो पनीर को उबाल के तल भी सकते हैं, और मैं हमने ऐसे जटपट बनाया है बहुत जल्दी बनता है इस तरह से और टेस्टी भी लगता है, तो बस हमने पनीर को कट करके उबाल दी थी, उबाल के फिर इसमें एड़ कर दी हूँ, देखे कितना सुन्दर बना इस तरह से बनाई है, पास मिनट में बन जाएगा जटपट यदि कोई महमान आ गया हो, त इसमें कट करके धनिया डाल देंगे, धनिया डालने से अच्छा लगता है, स्वाद और सुन्दर भी दीखता है, तो हमने इसमें एड़ कर दे धनिया, देखे किस तरह से कितना सुन्दर बना है, इस तरह से बनाई है, जटपट बनेगा, कोई टाइम नहीं लगता, पांच झाल झाल झाल